मैंने सोलर इन्वर्टर खोला है। इसकी कंपनी का नाम टी सोलर है। ये इन्वर्टर एसी सप्लाई पर काम नहीं कर रहा था। ये इन्वर्टर डीसी सप्लाई और सोलर सप्लाई पर भी काम कर रहा था। सबसे पहले मैंने उसे एयर बल्वर से साफ किया। ये इन्वर्टर मुकम्मल तौर पर धूल से भरा हुआ था। मैंने उसके कुछ अज्जा को सोल्डर कर दिया है। मेरे पास उसके तमाम बोर्ड्स थीनर के साथ साफ किया है। मैंने उसके तमाम सर्किट बोर्ड को अच्छी तरह साफ किया है।